दोस्तों, जब आप गाड़ी चला रहे हैं और आपको लगता है कि लग रहा है कि आपकी गाड़ी का एक्सल आवाज़ कर रहा है या एक्सल ख़राब हो गया, जो भी कुछ आपको लग रहा है, एक्सल ख़राब होने के मेन रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ। यदि आप गाड़ी उठाएंगे, गाड़ी उठाने पर आवाज़ कर सकता है 1-2 बार, और गाड़ी जब आप टर्न लेंगे कहीं पर भी, राइट में टर्न या लेफ़्ट में टर्न, तो कट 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 करके आवाज़ आएगी। काफ़ी आपको फील भी होगा कि काफ़ी आवाज़ कर रहा है कुछ, पर ये नहीं पता आपको क्या आवाज़ कर रहा है। तो ये मेन रीज़न होता है आपका एक्सल का। एक्सल की प्रॉब्लम आती है तब ये आवाज़ आती है, और वो भी आप जब गाड़ी काटेंगे, कहीं पर भी मोड़ेंगे, तो आवाज़ तो आनी ही आनी है। तो वो एक्सल की ही आवाज़ होती है। यदि आपको कभी ऐसा लगे कि हाँ, मेरी गाड़ी में से गाड़ी टर्न लेने पर आवाज़ आ रही है, तो सबसे पहले अपनी गाड़ी का एक्सल चेक कराएं और गाड़ी बिल्कुल सेफ चलाएं।